टेंशन करके चालू कर। क्या है जी फाइंड आउट होके ना चालू कर। अरे तुमको ड्राइव क्या करना पड़ेगा तो तुम निकाल एक क्या करने का दूसरा एक बार एक नहीं है ना तो इंटरचेंज करके ना फोर्स शिफ्ट करके तुम नहीं कर हाँ एक घुमा के दिखा दे तेरा ड्राइव ओके है तेरा मोटर खराब है बस ये करना अपने को अब किसी बाईपास मालूम अब तुम इधर उधर घुमा के बाईपास कर सकते हैं फोर्ट कंट्रोल टाइप से चेंज करके तो हाँ बस वही फाइंड आउट कर देना कि भाई ड्राइव का खराब है मोटर खराब नहीं मदरबोर्ड चेंज कर देंगे मदरबोर्ड सिस्टम और बैकअप